एक सिंपल सा सिम्टम स्नोरिंग, अगर किसी को स्नोरिंग होती है तो उससे ज़्यादा काफ़ी हेल्थ हजार्ड्स हो सकते हैं। स्नोरिंग के जानते हैं क्या क्या आपके हेल्थ पे इफेक्ट्स आ सकते हैं। अगर आपको स्नोरिंग्स होती है तो हो सकता है कि आपकी स्लीप भी डिस्टर्ब होती हो बीच बीच में। हम इसके लिए स्लीप स्टडीज होती हैं जिसमें आप डायग्नोज कर सकते हैं कहीं आपको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया जैसी प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि अगर आपकी स्लीप डिस्टर्ब रहती है तो आपको डे टाइम में कंसंट्रेशन लैप्स हो सकती है, आपको फटीग फील हो सकता है, आपका बीपी बढ़ना शुरू हो सकता है, आपको स्ट्रोक के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, और आपका जो हार्ट रेट रिदम एबनॉर्मलिटी होती है या हार्ट रेट वेरिएशंस बोलते हैं, इरेगुलर हार्ट रेट्स, उसके भी होने के चांसेस होते हैं। आपके मूड डिस्टर्ब होने के चांसेस होते हैं, बीपी अनकंट्रोल होना शुरू हो सकता है, और आपको हार्ट अटैक या हार्ट फेलियर और स्ट्रोक आने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। तो जब भी अगर आपके पार्टनर, आपको लगता है कि आपके पार्टनर ज़्यादा स्नोरिंग करते हैं तो आपको उसके लिए तुरंत हेल्थ कंसल्ट करना चाहिए। उसके लिए स्लीप स्टडीज होती है जिससे आप स्लीप एपनिया को डायग्नोज कर सकते हैं। थैंक यू। Cardio Care by Dr. Tarun Kumar, your trusted heart health guide. Subscribe now for life-saving tips, expert advice